नमस्कार, मेरा नाम संतोष कुमारी का है। हम हेल्दी इंडिया और वेल्दी टीमों को पूरे भारत में प्रमोट कर रहे हैं। प्रमोट करते करते ये पैकेज मैंने भाई जी को दिया था, तो आगे जानिए भाई जी को क्या रिजल्ट मिले। अगली आवाज़ भाई जी। नमस्कार जी, मेरा नाम शक्ति चंद है। मैं गांव पुरत्याला पोस्ट हाउस कोहाड़ा का रहने वाला हूं और मैं बीमार रहता था। काफ़ी दवाई मैं हॉस्पिटल से खाई, फिर मुझे इतना कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। उतने तक होता था जब तक कि वो दवाई खाते थे, उतने तक कि वो सीमित रहती थी बीमारी। उसके बाद फिर वैसे जागृत हो जाती थी। तो इसलिए मुझे वहाँ पर सांस की बहुत दिक्कत होती थी। तो मेरी लड़की गुगाड़ में इनकी मीटिंग थी, वहाँ पर वो गई हुई थी। वहाँ पर उसने देखा तो मेरे को भी ले गई और मैंने देखा कि ये मुझे अच्छी लगी संस्था। इससे जो खुराक दी जा रही थी उसको मैंने भी सोचा कि मैं भी यूज करता हूँ, देखता हूँ क्या बनता है इससे। इतनी दवाई खाई है तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ा, तो अब इसको खा करके देख लेता हूँ। चलो फिर मैंने इसको खाना शुरू कर दिया तो मेरे सांस की जो दिक्कत थी वो भी कम हो गई। मेरे जोड़ों में दर्द होती थी वो भी ठीक हो गई। चलो परमात्मा का बहुत शुक्र रहा और इन बहन जी का बहुत शुक्र हुआ जो इन्होंने मेरे को ये प्रोडक्ट दिया और मैं इसकी दवाई को सेवन कर रहा हूँ। तो मैं सोचता हूँ कि जैसे मैं ठीक हो गया ऐसे और भी मेरे भाई बहन ठीक हो जाएं और हमें उनकी आशीर्वाद मिले। इतना कह करके मैं नमस्कार करता हूँ। धन्यवाद। धन्यवाद।